तोते ने नारियल के पेड़ पर एक बड़ा घोंसला बनाया था। फिर कुछ दिनों बाद उसी में अंडे दिए। फिर उन्हीं अंडों से छोटे छोटे बच्चे बाहर आए। अब तोता अपने बच्चों को खूब दाना खिलाता था और खूब नारियल का पानी पिलाता था और अपने बच्चों के साथ खुशी से रहता था। लेकिन एक दिन एक जहरीला सांप पेड़ पर चढ़ रहा था। तोते को अपने बच्चों की चिंता होने लगी। तोता जोर जोर से चिल्लाने लगा और बहुत सारे पक्षी सांप को भगाने में तोते की मदद करने लगे। पक्षियों की तेज आवाज एक बात सुन लेता है और सुपर हीरो की तरह मदद करने आता है और सांप पर अपने पंजों से हमला कर देता है। सांप डर कर भाग जाता है। फिर भी तोता रोने लगा है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं